बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। दोस्तों, आप देख रहे हैं जावेद ऑटोटेक 016 यूट्यूब चैनल और आपके साथ जो इन्फॉर्मेशन शेयर करनी है आज जो ये हम गियर डाउन कर रहे हैं। एक्सी करोला है और इसमें ये 1500 सीसी वाला इंजन है और इसकी गियर में से नॉइज़ आती है, कर कर गलियों में भी आती है। जब ठंडी होती है गाड़ी कभी छोड़ जाती है कभी आ जाती है, गली में जाएं तो शोर तंग करता है और मकसद है कि ठंडी गाड़ी खड़ी हो तो उसकी आवाज़ आती है। इसका गियर ऑयल भी चेक किया गया है, गियर ऑयल भी ठीक है और उसके बावजूद इसकी आवाज़ आ रही है। तो इसका आज गियर डाउन कर रहे हैं और आपके साथ शेयर करेंगे कि इसकी किस चीज़ की आवाज़ है। गियर को ओपन करेंगे और गियर खोल के चेक करेंगे कि इसमें किस चीज़ का मसला है, किस चीज़ का प्रॉब्लम है, आवाज़ क्यों दे रही है गाड़ी। तो आपके साथ इंशाल्लाह इन्फॉर्मेशन शेयर करेंगे। दोस्तों, हमारे चैनल को लाइक ज़रूर किया करें, शेयर करें ना करें, शेयर करेंगे तो किसी और का भी भला होगा। अगर नहीं करते तो लाइक तो किया करें। हम आपके लिए एफर्ट करते हैं, कोशिश करते हैं कि आपको टेक्निकल चीज़ें समझाई जा सकें। तो इंशाल्लाह इसको खोल के फिर आपके साथ दोबारा इंशाल्लाह इसको वीडियो बना के आपके साथ शेयर करेंगे। तो ये गियर बॉक्स बाहर आ गया, इसको गियर बॉक्स को बाहर निकाल लिया हमने। अभी इसकी ओपनिंग शुरू करेंगे। दोस्तों, इसकी ओपनिंग शुरू हो गई है। ये लीवर वगैरह खुल के हम अभी इसकी कैसे खोलते हैं। ये लीवर निकल गया। तो ये ओडी गियर वाला इसका कैसे खुल गया, टॉप डबल टॉप वाला। तो इसको स्टेप बाई स्टेप चेक करते जाएंगे। दोस्तों, इसके बोल्ट के नट सीधी चूड़ी का होता है और जो डीजल 2OD है उसका उल्टी चूड़ी का होता है। ये शाफ्ट वाला काउंटर शाफ्ट ये लॉक निकल गया। दोस्तों, इसका ऊपर से कपास हमने निकाल लिया है और भी निकाल लिया है। अभी इसको प्लेट समेत कोशिश करेंगे कि ये निकल आए। दोस्तों, ये जो है ना, ये इसका ओडी गियर का जो ये है ना गुटका, ये बहुत ज़्यादा फंसा होता है। ये थोड़ा मुश्किल होता है निकालना। ये टूट भी जाता है सब और इसमें कोई पुलर नहीं दिया हुआ। ये मिस्टेक है इस मॉडल में गोरे की। ये हमारी मजबूरी है। निकल चुका है तो बराबर वो बना रही है। तकरीबन ये आ चुके हैं। ये निकल गया, ये भी निकल। अच्छा दोस्तों, ये हमें फॉल्ट तो मिल चुका है। ये देखें तो बड़ी शाफ्ट का जो है इसका बेरिंग जो है ये टूट चुका है। इसका नंबर है ये DO है कि DQ है, 2568H नंबर है इसका। ये आपको नज़र आ भी रहा होगा।
तो ये इसकी वजह से गाड़ी, ठंडी गाड़ी भी आवाज़ करती थी और गलियों में भी आवाज़ इसका शोर कर कर का आता था और बाज़ दफ़ा चुप भी हो जाती थी गाड़ी। तो गाड़ी वाले अपने दोस्त हैं तो वो परेशान थे कि ये चुप हो जाती है, फिर ये मसला आता है। तो मैंने कहा इसका गियर खोलेंगे, इंशाल्लाह फॉल्ट ट्रेस हो जाएगा। ये फॉल्ट है, अभी इसको अंदर से खोल के देख लेते हैं, कोई कचरा वगैरह ना हो, ताकि दोबारा इसका मसला ना बने। तो इसको ट्रेस करते हैं। ये दोस्तों दो इसके छरे खोल लेंगे, इसमें स्प्रिंग हो गए और गोलियाँ मिल गई। ये खोल के इसका ये केसिंग हम उठा लेंगे ऊपर से, इसके 2 लाख निकालेंगे। ये इसकी 2 गोलियाँ और ये 2 स्प्रिंग निकाल के, ये तकरीबन सेम ही होंगे। कोई दोस्त खोलते हैं तो इसका साइज सेम ही है, इसका मसला नहीं है इधर का उधर लग जाए, उधर का उधर लग जाए। ये लाग निकाल के इसकी केसिंग उठा लेंगे। ये दोस्तों ये बेरिंग का कचरा है, ये निकाल लेंगे और इसका बेरिंग नया डालेंगे। नीचे कचरा देख लेते हैं, ये है नहीं नीचे ये, और बेरिंग डाल के इसका ये फॉल्ट हल हो गया इंशाल्लाह, फिर आपके साथ शेयर करते हैं। तो दोस्तों ये बेरिंग आ गया, ये बेरिंग हमने फिट कर दिए, ये निकाल दिए। ये काबुली बेरिंग मिला है, ये टूटा हुआ हमने निकाल दिया। ये इस तरह होता है। अभी इसको फिट करने लगे हैं। इसको फिट का तो कई दफ़ा बता चुके हैं वीडियो में, तो फिटिंग का तरीका और हमारी वीडियो देख लें। गियर का फिटिंग का एक ही तरीका है और इसको फिट कर देंगे फिर इंशाल्लाह देखते हैं। ये दोस्तों इसका पेन का सुराख यहाँ पे आएगा इस जगह पे ये, और बाहर से फिर पहले सबसे पहले यही बोर्ड लगाना रिवर्स वाली पेन का, इसकी केसिंग लगा देंगे। ये दोस्तों इस तरह इसका ऊपर उठा के इसको ये लॉक चढ़ा देना ये, और दूसरा भी चढ़ा देना लॉक। मैं आपको समझाता हूँ कैसे। ये दोस्तों इस तरह ये दूसरा लॉक भी बिठा देना ये, और फिर इसके ऊपर ये प्लेट लगा देनी है। इसको बोर्ड लगा देना, इसको बिठा देना है। और ये गरारी बैठ गई, अब इसके ऊपर ये इसको कैचर को साथ बिठा देना है इसे, और ये बोल्ट हमने टाइट कर दिए। ये लॉक भी लगा दिए छोटा, और ये इसके साथ इसको बिठाना है ताकि इसका जो को प्रॉब्लम नहीं बने। फिर ऊपर बोल्ट मोड़ लगाना है छोटी छोटी दफ़े। दोस्तों इसको बिठा देना, ये बैठ गई ये। अभी इसको लॉक लगा देंगे इसका, लॉक लग गया। तो बोर्ड, ये बोर्ड लग जाएगा, लीवर ऊपर करना और फिर छड़े लगा। ये दोस्तों ये टाइट हो गया, इसको कर देंगे लॉक, और यहाँ पे इसका लॉक होता है, इसको लॉक कर देंगे। ये लॉक हो गया। ये 10 का बोल्ट करके इसके 2 छड़े लगा देंगे, ये गोलियाँ और लीवर लगाते हैं। तो दोस्तों फाइनल ये एक्सी करोला फिट हो गई है। इसमें अभी हम इसको चला रहे हैं, कोई आवाज़ नहीं है, कोई साउंड नहीं है। पहले भाई कहता था गली में जाने से आवाज़ आती थी, हम गली में भी जा रहे हैं और ये गली में शोर शोर की आवाज़ आती थी। अभी
चुप है ना जी? चुप है, बिल्कुल चुप है। ये सफदर भाई है, इनका थोड़ा सा, ये हमारे दोस्त भी हैं, भाई भी हैं, इनका रिव्यू भी डाल देते हैं। हाँ जी, आपकी गाड़ी में पहले आवाज़ आती थी कर कर की? इसकी आवाज़ जो गेयर की थी बहुत गूंजती थी, ख़ास तौर पर इस गलियों में, जिस तरह ये गली है, इधर आवाज़ बहुत ज़्यादा आती थी और सुबह के वक्त तो बहुत ज़्यादा आती थी जब गाड़ी ठंडी होती थी। तो अब तो माशाल्लाह हम चेक कर रहे हैं, इसके बाद किसी किस्म की कोई आवाज़ नहीं आ रही, बिल्कुल बे आवाज़ है। जी जी माशाल्लाह। आप काम से मुतमईन हैं जी? बिल्कुल बिल्कुल मुतमईन हूं। माशाल्लाह, जावेद भाई माशाल्लाह। आपका शुक्रिया। दोस्तों हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें। अल्लाह हाफिज़।